मीडियम साइज के कट्स करेंगे और इसकी बदबू हटाने के लिए कलेजी में सिरका, नमक और पानी ऐड करके 5 से 10 मिनट के लिए रख देंगे। अब हम गाय के किसी भी पार्ट की चर्बी लेंगे, उसे काटेंगे। इसे भी ज्यादा बड़े साइज का नहीं काटना। चर्बी का जो टेस्ट होता है ना, वो सिर्फ लड़के ही जानते हैं। अब दिल को हम ऐसे काटेंगे जैसे वो तुम्हारा बार बार काट के जाती है। दिल के अंदर जमा हुआ खून होता है, उसे निकालना जरूरी है। और फिर दिल के बहुत छोटे पीस करेंगे क्योंकि वो जल्दी गलते नहीं। पैन में हम ऑयल नहीं डालेंगे, चर्बी ऐड करेंगे। हम दिल डाल के थोड़ी देर ढकेंगे ताकि गल जाए। और जब दिल हल्का कच्चा पक्का हो तो उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट और ये सारे स्पाइसेस ऐड करेंगे। सब मैंने कैप्शन में मेंशन कर दिए हैं। चर्बी का अपना ऑयल निकलता है, इसलिए हम इसमें ऑयल ऐड नहीं करेंगे। अब कलेजी को चटपटा बनाने के लिए सोया सॉस और चिली सॉस ऐड करेंगे। इसमें कोई टमाटर